हेलो दोस्तों, कैसे हो सब दोस्तों। देखिए, एक वॉशिंग मशीन है हमारी वर्लपूल का। और यहाँ पे जो हमारे वॉशिंग मशीन में जो समस्या आ रहा है, ये जब हमारे जो वॉशर का जो ड्रम है, इसमें जब हम कपड़े वगैरह डाल के इसको वॉश करते हैं तो बहुत ही ज़ोर से जो है हमारे बियरिंग वगैरह जो है फटने का जैसा जो है करक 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 जो है आवाज़ यहाँ से जो है निकल रहा है हमारे वॉशर साइड से। तो हमने इसको जो है, तो यहाँ पे साइड का जो पल्सेटर है इसको भी हमने निकाल दिया है, लेकिन इसका नीचे जो है हमको कोई भी जो है नहीं मिला है। तो यहाँ पे देखिए लास्ट में जो है हमने इसका जो है गियर बॉक्स को हमने निकाल दिया है। और ये देखिए हमारे गियर बॉक्स का जो गियर है हमारे जो साफ़ है, इसको हमने पूरा जो है खोल दिया है गियर बॉक्स को। और हमने कोशिश किया है अगर थोड़ा सा अगर अंदर जो है गंदगी वगैरह होगा तो क्लीन करके अगर जो है रिपेयर हो जाएगा, अच्छी बात है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारे गियर बॉक्स की हालत। गियर बॉक्स की जो हमारे, ये देखिए ये जो मेन गियर है ये पूरी तरह से जो है घिस चुका है। देखिए साइड में जो है ऊपर तरफ में जो है कुछ भी नहीं है। और ये बनावट ही ऐसा है कि ये प्लास्टिक का बना हुआ है। तो ये जो है पूरी तरह से घिसने की वजह से जो है ये जो वॉशर साइड में हम जो है कोई भी चीज़ को जो है वॉश करने का धोने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे जो है गतर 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 जो है साउंड जो है बहुत ही ख़राब साउंड यहाँ पे जो है हमारे आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए इसमें अभी जो है हमारे यहाँ पे जो है ये मिलना मुश्किल है। थोड़ा सा हमको जो है दिक्कत थोड़ा सा जो है हमको जो है फेस करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे लोकेशन में ये सब चीज़ जो है मिलता नहीं है। थोड़ा सा हमको जो है दूर जाना पड़ता है। तो ये वॉशर का जो ये देखिए गंदगी जो है अंदर से जो निकला है हमारे वॉश जो गियर बॉक्स के अंदर से, तो ये गियर बॉक्स जो है हमको चेंज करना ही पड़ेगा। और आप भी जो है वीडियो को जो है ध्यान से देखिएगा और प्रॉब्लम को समझने की कोशिश कीजिएगा। हमारे वॉशिंग मशीन में अगर इस तरह से वॉशर साइड में हो या तो हमारे स्पिनर साइड में हो, अगर चलने के बाद मशीन चलाने के बाद अगर ये देखिए कैसे लूज़ हो रहा है ये, तो गटर गटर जैसे ये देखिए साउंड सुन सकते हो यहाँ पे घर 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 जो है हमारे जो गियर का जो टीथ है बिल्कुल घिस चुका है, यहाँ पे नहीं है। तो इस तरह से अगर साउंड आ रहा है तो आपको समझ जाना चाहिए कि हमारे जो वॉशर जो भी हमारे वॉशर या स्पिनर साइड है दोनों का जो है हमारे जो गियर बॉक्स होता है ये ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे एक नट होता है और यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 5 6 स्क्रू होता है जो कि हमको खोलना पड़ता है। उसके बाद हमारे गियर बॉक्स जो है ऑटोमेटिक जो है बाहर निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे जैसे ही हम गियर बॉक्स को चेंज कर देंगे हमारे मशीन जो है पूरी तरह से यहाँ पे वर्क करने लगेगा। तो दूसरा पार्ट 2 वीडियो हम जब हमको जो है अवेलेबल हो जाएगा हमारे जो गियर बॉक्स है, तब हम जो है रिप्लेस करके आपको जो है चला करके जो है नया वीडियो जो है अपलोड करके बताएंगे। तो तब तक के लिए जो है वीडियो में बने रहिए, चैनल में बने रहिए। चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ जो है सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करने के साथ साथ जो है ऑल बटन को भी जो है प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।